श्री गुरु बसवलिंगाय नमः। ओम नमः शिवाय। सभी भाई बहनों को शरणों शरणार्थी। आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पे गुरुदेव से सुनेंगे, चर्चा करेंगे। गुरुदेव, आज हम उस विषय पे चर्चा करने जा रहे हैं जिसमें कि जान ही नहीं है, जो बीमारी में जान ही नहीं है। प्राचीन काल में आज से 10-20 साल पीछे जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि उस बीमारी का कोई नाम और निशान नहीं। सर्दी जुकाम होता था और घर में ही कुछ काढ़ा बना के दादी माँ दे देती थी बना करके, और हम लोग ठीक हो जाते थे। आज उतना वो बीमारी को उतना बड़ा दिखा रहा है जो कि उसमें नमक तेल नहीं है, कहीं कोई ताकत नहीं है। कैंसर से भी भयानक से भयानक बीमारी को दिखा रहा है। तो हम आज वैद्य श्री चन्ना बसवन्ना गुरुजी से, पूज्य गुरुजी से आज हम उसके ऊपर बात करने के लिए बोलेंगे कि आप उसके विषय पे थोड़ा चर्चा करेंगे कि कम से कम समय में कैसे हम ठीक हो जाएं, क्या घरेलू उसका उपचार है। इस विषय पे गुरुदेव से आज हम जानेंगे, गुरुदेव से हम जानने का प्रयास करेंगे। आज उसके बारे में थोड़ा बात करिए गुरुदेव। चलिए। सर्दी जुकाम जो भी हो, उसके लिए कम से कम हमने घर में ही उपचार कर सकते हैं। घरेलू उपचार से सर्दी जुकाम सिर्फ एक दिन में ठीक हो जाएगा। एक ही दिन, ज्यादा दिन 3-4 दिन में नहीं लग सकता है। नहीं, एक ही दिन में ठीक होता है। एक ही दिन में ठीक होता है। कोई लोगों को 4 घंटा में ही ठीक हो जाता है। इतना असरदायक है। हाँ। अच्छा। तो 100% एक घरेलू उपचार है। तो इसको हमने कैसा यूज करना है? आप नीम का पत्ता देखा हुआ है, सबका घर के सामने रहता है। 2 में तो सबका घर में सामने रहता है। तो एक मुट्ठी भर, इतना भर नीम का पत्ता लेना चाहिए। एक मुट्ठी यानी कि एक मुट्ठी भर के पूरा, मतलब ऐसा सिकुड़ना नहीं, ऐसा भर के, ऐसा भर के एक मुट्ठी भर नीम का पत्ता, उसमें 2 चम्मच जीरा का पाउडर। जीरा का पाउडर 2 चम्मच। पाउडर जीरा ही डाल देंगे तो नहीं चलेगा? नहीं, पाउडर ही डालना है, क्योंकि वो एक्सट्रैक्ट बहुत अच्छे से काढ़ा बन जाता है। और 2 चम्मच अजवाइन का पाउडर। 2 चम्मच जीरा का पाउडर लिख लीजिए, 2 चम्मच अजवाइन का पाउडर और 2 चम्मच हल्दी का पाउडर। पक्का हल्दी होना चाहिए, घर में ही कूट के पीसना चाहिए। क्योंकि अभी आजकल क्या हो गया, मिक्सिंग ज्यादा होता है, तो उसमें भी मिलावट होता है। घर का ही हल्दी, घर में अपने हाथों से कूटा हुआ। और 2 चम्मच धनिया का पाउडर। 4 चीजें हो गया ये पाउडर बना के। और 1 मुट्ठी भर नीम का पत्ता। ये सब मिला के 5 चीज बन गया। तो इसको उबालना है 2 लीटर पानी में। एक आदमी के लिए मैं बोल रहा हूँ। अच्छा, ये एक आदमी के लिए इतना क्वांटिटी। 2 लीटर पानी, 1 मुट्ठी नीम का पत्ता, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर और धनिया पाउडर। ये 4 चीज हो गया। अजवाइन का पाउडर 5 चीज हो गया एक मेंबर के लिए, एक मनुष्य के लिए, एक मनुष्य के लिए, एक आदमी के लिए। तो इतना 5 चीजों 2 लीटर पानी में मिलाना है। 2 लीटर पानी में मिला करके उबालना है। अच्छा। ये उबाल के 1 लीटर बचना चाहिए। अच्छा। 2 लीटर पानी डाल के उबाल दिया, वो उबाल के 1 लीटर बचना चाहिए। तो पक्का काढ़ा बन गया। मतलब 1 लीटर रेड्यूस करना है, जला देना है। तेज आंच रहेगा या कम, धीमी? नहीं, थोड़ा धीमी से पकाना है। अच्छा। ज्यादा तेजी से पकाएंगे तो उसका गुण और स्वभाव नहीं निकलता है। अच्छा। जो उसका जो स्वभाव है ना, वो औषधि स्वभाव पानी में मिलने के लिए थोड़ा धीरे धीरे, कोई भी काम तुम धीरे धीरे करेंगे तो उसमें बहुत असर जाता है। ठीक है ना? तो धीरे धीरे थोड़ा स्लिम में रख के चूल्हा पकाना चाहिए। उसके बाद में उसको छानना चाहिए, फिल्टर करना है। फिल्टर करके 100 ml 20 मिनट में, हर 20 मिनट में 100 ml पीना चाहिए। 20 मिनट या 30 मिनट, आधा घंटे में पी लेंगे तो 4 घंटे में ये सभी खत्म हो जाता है।
जितना भी चिकनगुनिया हो, डेंगू हो, कोरोना हो, कोई भी बीमारी हो। अच्छा अच्छा, ठीक है, ये सब कोरोना में भी काम आ सकता है। कोरोना 4 घंटे में खत्म हो जाता अरे है। बाप रे, इतना असरदायक। हाँ, 100% हमने करके देखा है। अच्छा अच्छा, हाँ। ठीक है, मतलब ये जो चिकनगुनिया डेंगू है, इससे ये कम असरदार है कोरोना। अच्छा अच्छा, हाँ, ठीक है ना। इसको 4 घंटे में पी सकते, एक 100 ml, एक 100 ml करके 30 मिनट में, हर 30 मिनट में 100 ml पीना है। तो 4 घंटे में ये सभी काढ़ा खत्म हो जाता है। तो ये काढ़ा खत्म होने से पहले ही तुम्हारा बुखार ठीक हो जाता है। हाँ हाँ हाँ। ज्यादा से ज्यादा लोगों को अगर टाइफाइड हो गया, कोई भी बड़ा इन्फेक्शन हो गया, कोई भी बड़ा बीमारी लग गया, फीवर बहुत ज्यादा आ गया बोला, तो दूसरा दिन भी इसका उपयोग कर सकते हैं। सेम चीज, ये मतलब कि कल रख देंगे तो वो असरदायक रहेगा क्या? नहीं, फ्रेश बना के ही पीना। हाँ, वही पूछ रहा। ठीक है ना। तो मैक्सिमम 2 दिन। अच्छा, एक दिन में 100%, 100 में 99 लोगों का एक दिन में ही ठीक हो जाता है। हाँ हाँ हाँ। किसी का इम्यूनिटी कम रहता है। अच्छा अच्छा, मतलब वो दवा को अब्जॉर्व करने का शक्ति नहीं रहता है। क्योंकि हर अंग्रेजी दवा खा के पूरा रेजिस्टेंस पावर खत्म हो गया हमारा। एंटीबायोटिक लेके पूरा अंदर का भीतर का सिस्टम का पावर खत्म हो गया। तो ऐसा लोगों को दूसरा दिन पीना पड़ता है। अगर तीसरा दिन पीना ही नहीं पड़ेगा, 2 दिन पी लिया 100% ठीक। तो खाना क्या खाना चाहिए? खाना भी बहुत महत्वपूर्ण है। 2 दिन तक आपने नारियल पानी पीना चाहिए। जहाँ नारियल पानी अवेलेबल ना हो, जहाँ नारियल पानी अवेलेबल ना हो, उसमें क्या पीना चाहिए आप? थोड़ा हल्का गुनगुना पानी में आप नींबू निचोड़ के पी सकते हैं। अच्छा, हाँ, नींबू निचोड़ के पी सकते हैं। और क्या है, ऑरेंज का जूस, संतरा का जूस, मौसम्बी का जूस और पाइनएप्पल का जूस, ये सब जो भी खट्टा फल होता है ना, उसको जूस बना के पीना। उसमें फ्रिज का पानी नहीं डालना है, नॉर्मल पानी। हाँ, और उसमें चीनी नहीं डालना। चीनी और डाल सकते हैं? नहीं, गुड़ नहीं, बेला कुछ भी नहीं डालना। अच्छा, नेचुरली उसमें जो नेचुरली जो है वही, हाँ, जैसा स्वाद वो आएगा वही लेना है। हाँ, अलग से कुछ नहीं मिक्स, नहीं, कुछ भी नहीं मिक्स करना है। नमक, वो ये गुड़, कुछ भी उसमें मिक्स नहीं करना है। क्योंकि उसमें वो जो ओरिजिनल गुण रहता है वो खत्म हो जाता है। आजकल गुड़ भी मिलावट हो गया। सफेद बनाने का चक्कर में उसमें बहुत भी केमिकल डालते हैं। इसलिए इतना आप सर्दी जुकाम बुखार के लिए करेंगे तो ज्यादा से ज्यादा लेंगे तो 2 दिन में आपका सर्दी जुकाम बुखार तो 100% खत्म हो जाता है। जैसे आपने बोल दिया कि जूस ले सकते हैं, मतलब उसके बाद फिर भूख लगा तो खाना क्या ले सकते हैं उसके लिए? नहीं, 2 दिन खाना ही नहीं खाना चाहिए, ओनली जूस ही लेना। हाँ, हमारा जो बॉडी है 21 दिन तक भूखा रहने का क्षमता इसमें है। अच्छा, तो 2 दिन भूखा रह सकते हैं। हमारा माइंड सेट है। लोग क्या करते हैं, बिना खाने से 1 घंटा भी नहीं रुकते। हाँ, आजकल क्या हो गया, भूखा मरने वालों का रेट कम है, ज्यादा खा के मरने वालों का संख्या बहुत ज्यादा है। ठीक है ना, ये सही बात है। इसलिए तो इतना आप करना है। पेट को क्लीन करना है, बहुत जरूरी बात है। तो पेट को क्लीन करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? पहले पेट को क्लीन करके ही ये सब यूज करना चाहिए। पेट को क्लीन करने के लिए एरंडी का तेल हर जगह में मौजूद है। हाँ, सब जगह मिलता है। सब जगह मिलता है। ठीक है, अंडी भी बोलते हैं, एरंडी बहुत जगह नहीं समझ पाते हैं, तो अंडी का तेल भी कह सकते हैं ना। नॉर्थ में जो है अंडी भी उसको बोलते हैं। हाँ, लोकल भाषा में। तो अंडी का तेल आप बोलते हैं, एरंडी का तेल वो कितना इस्तेमाल करेगा? वो छोटा बच्चा है तो 2 चम्मच। अच्छा। बड़ा लोग होता है तो उसको 4 से 5 चम्मच पिला सकते हैं। अच्छा। वो पिला के गर्म पानी पिलाना है। अच्छा। गर्म पानी पिलाते 4 घंटे में ये उसका पूरा पेट साफ हो जाएगा। साफ होने के बाद में ये काढ़ा पिलाना। मतलब ये कोई भी व्यक्ति पी सकता है? कोई भी व्यक्ति अंडे का तेल। हाँ, हमारा जो आश्रम में 1-1 साल का बच्चों को हम ये पिलाते हैं। हमारा आश्रम में देखते हैं ना। हमारा आश्रम में छोटा बच्चों को भी पिलाते हैं। तो आपने ये सारा चीज इस्तेमाल करने से आपका सर्दी जुकाम बुखार खत्म हो जाता है। आज के लिए इतना है। इतना तो बहुत बड़ी बात हो गया। आप एक घरेलू उपचार करके देखिए, आपको कुछ भी
डाउट लगता है तो कमेंट बॉक्स में आप लिख के भेज सकते हैं। आपको कौन सा बीमारी है, उसके लिए क्या क्या आपको इंफॉर्मेशन चाहिए, वो लिख के भेजा तो हम उसके बारे में नया वीडियो बना देंगे। आपके लिए, सबके लिए ಶರಣು ಶರಣಾರ್ಥಿ। ನಿಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಕಾಯಿಲೆಗಳಿಗೆ ಇಲ್ಲಿ ಚಿಕಿತ್ಸೆ ನೀಡಿ ಪರಿಹಾರ ಒದಗಿಸಲಾಗುವುದು। ಯೋಗ ನಿಸರ್ಗ ಚಿಕಿತ್ಸೆ ಹಾಗೂ ಆಯುರ್ವೇದ ಚಿಕಿತ್ಸಾ ತರಬೇತಿಗಾಗಿ ಸಂಪರ್ಕಿಸಿ ವೈದ್ಯ ಶ್ರೀ ಚನ್ನಬಸವಣ್ಣ, ಶ್ರೀ ಗಂಗಾ ಯೋಗ ನಿಸರ್ಗ ಚಿಕಿತ್ಸಾ ಹಾಗೂ ಆಯುರ್ವೇದ ಸಂಶೋಧನಾ ಕೇಂದ್ರ, ನಂಬರ್ 13, 6ನೇ ಮುಖ್ಯ ರಸ್ತೆ, ಟಾಟಾ ನಗರ ವೃತ್ತ, ಬಾಲಾಜಿ ಲೇಔಟ್, ಸಹಕಾರ ನಗರದ ಹತ್ತಿರ, ಕೊಡುಗೆಹಳ್ಳಿ ಮುಖ್ಯ ರಸ್ತೆ, ಬೆಂಗಳೂರು 560094। ಎಪಿಎಂಸಿ ಎದುರುಗಡೆ, ಈಶ್ವರನಗರ, ಹುಬ್ಬಳ್ಳಿ। ದೂರವಾಣಿ ಸಂಖ್ಯೆ 998-027-7973 ಅಥವಾ 733-761-8850।